रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, हमें समझाया, हमें सिखाया कि तुम अपने बोल की वजह से, अपने लफ्जों की वजह से अपनी नेकियां जाया ना कर बैठना। दावे ना करते फिरना जिंदगी में कि मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, मैंने बड़े इनकलाब बर्पा कर दिए। ओ जी अल्लाह का फजल है जी, अल्लाह ने बड़ी तौफीक दिया जी, डेरे पे बड़े लोग रोटी खाते हैं जी, दस्तरखान मैंने लगाया हुआ है जी, फलाने के साथ भी मैं। ओ बस कर यार, तू किसी को क्या दे सकता है, ये देख तू देने वाला तो करीम रब है। तू 100 को दे के 200 को दे के बताता है, वो पता नहीं किस किस को अता